वर्ल्ड पंजाबी टीवी देखण वाले सारे दर्शकों एक बार फिर अमित शर्मा वालों सत श्री अकाल आदाब ते नमस्कार। और अज असी फिर हाजिर हाँ थोड़े को एक नवी फनकारा लैके और अज असी थोड़ी मुलाकात करा जा रहे हैं एक बहुत ही अच्छी परफॉर्मर बहुत ही अच्छी सिंगर एक बहुत ही चंगी शख्सियत नाल उर्वशी जी जिन्होंने ना कि सिर्फ दिल्ली से पंजाब से बल्कि पूरे हिंदुस्तान में अपना ना कमाया है सिंगिंग। उर्वशी जी वर्ल्ड पंजाबी टीवी के स्टूडियो थोड़ा बहुत बहुत स्वागत है। ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮੈਨੂੰ ਵਰਲਡ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਸੱਦਣ ਦਾ ਅਤੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨਾਲ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾਉਣ ਦਾ। ਉਰਵਸ਼ੀ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਿੰਗਿੰਗ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਕਦੋਂ ਅਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਪਿਆ? ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿਆ ਅਤੇ ਕਦੋਂ ਪਿਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੂੰਗੀ ਕਿ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਸ਼ਾਇਦ 2.5 ਜਾਂ 3 ਸਾਲ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਗਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਬਿਕਾਜ਼ ਮੇਰੀ ਮੰਮਾ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਟੀ ਵੀ ਵੇਖਦੀ ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸਿੰਗਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀ ਗਾਵਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਨੱਚ ਕੇ ਕੁੱਦ ਕੇ ਆਪਣੇ ਗਾਇਕੀ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਸਭ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਸੈਕਿੰਡਲੀ, ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇੰਜ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਰਿਲੇਟਿਵਸ ਘਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਗਾ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਮੰਮੀ ਪਾਪਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਗਾ ਕੇ ਵਿਖਾਓ ਗਾ ਕੇ ਵਿਖਾਓ, ਔਰ ਮੈਂ ਗਾਉਂਦੀ ਸੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਐਪਰੀਸ਼ੀਏਟ ਕਰਦੇ ਸੀ ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਮੋਮ ਅਤੇ ਡੈਡ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਪੱਕਾ ਸਿੰਗਰ ਹੀ ਬਣੂਗੀ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾਈਫ ਚੱਲਦੀ ਰਹੀ ਅਤੇ ਅੰਮੀ ਜੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਸਕੂਲ ਮੈਨੂੰ ਪਾਇਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਜਾਣ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਸਾਰੇ ਟੀਚਰਸ ਵੀ ਮੇਰੇ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਸਿੰਗਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਅਲੱਗ ਤੋਂ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਕਲਾਸ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ ਲੱਗੀਆਂ ਸਕੂਲ 'ਚ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ, ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਪਹਿਲੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਸੀਗੀ ਸਕੂਲ ਦੀ ਜੋ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਸੀਨੀਅਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਕੇ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਾਉਂਦੀ ਸੀ। ਅਤੇ ਬਸ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਫ਼ਰ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਬਚਪਨ ਤੋਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਪੈਸ਼ਨ ਰਿਹਾ ਸਿੰਗਿੰਗ ਦਾ। ਹੋਰ ਮੈਂ ਬਚਪਨ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੋਚ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਵੱਡੇ ਹੋ ਕੇ ਸਿੰਗਰ ਹੀ ਬਣਨਾ, ਨਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਅਤੇ ਇੰਜੀਨੀਅਰ। ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇਸ ਲਾਈਨ ਵਿੱਚ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਕੁੜੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਸਟਰਗਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਫੇਸ ਕੀਤਾ ਹੈ? ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਅਮਿਤ ਜੀ। ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਫੇਸ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇੱਕਦਮ ਕਰੈਕਟ ਹੈ ਕਿ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇਸ ਲਾਈਨ 'ਚ ਆਉਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਪਰਸਨਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਮਾਪੇ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਹੈ, ਉਹ ਕੁੜੀ ਹੋ ਚਾਹੇ ਮੁੰਡਾ ਹੋਏ, ਉਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰੇ। ਪਹਿਲੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ, ਸਟੇਟ ਆਫ ਮਾਇੰਡ 'ਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਸਟੱਡੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਐਜ਼ ਐਨ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਤਾਂ ਇਹ ਸ਼ੌਕ ਸਾਰੇ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਬਟ ਬਾਅਦ 'ਚ ਜਦੋਂ ਸਵਾਲ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਕਿ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਪੈਸ਼ਨ ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਛੋਟੀ ਸੀਗੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮਾਪਿਓ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਗਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਡਾਂਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਕੂਲ 'ਚ ਅਵਾਰਡਸ ਮਿਲ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੈ ਗਾਣੇ 'ਚ, ਅਤੇ ਉਹ ਬੜੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਹੁੰਦੀ ਗਈ, ਮੇਰਾ ਸ਼ੌਕ ਵੱਧਦਾ ਗਿਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਘਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਸਿੱਖਣਾ ਹੈ, ਇਹ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲੈਣੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਮੈਂ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕਲਾਸੀਕਲ ਸਿਖਾਓ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ ਇਸ ਸਿੰਗਿੰਗ 'ਚ। ਬਟ ਜਦੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮੋਮ ਡੈਡ ਕਦੀ ਵੀ ਰੈਡੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਹੀਂ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਪਹਿਲੇ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਬਾਅਦ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ, ਇਹਨੂੰ ਜਸਟ ਸ਼ੌਕ ਰੱਖੋ, ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਪਸੰਦ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਰੀਜ਼ਨ ਇਹ ਵੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਜਿਹੜੇ ਡੈਡ ਸੀ ਉਹ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਸੀ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਿਜ਼ਨਸ ਫੈਮਿਲੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਬਟ ਦੈਨ ਮੈਂ ਬਹੁਤ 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 ਸੈਕਰੀਫਾਈਸ ਕੀਤਾ, ਘਰੇ ਬਹੁਤ ਡਾਂਟ ਵੀ ਪੈਂਦੀ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਗਾਉਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਬਹਿ ਕੇ ਆਪਣੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਦੱਸੀਆਂ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੰਮੀ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਲਾਈਫ ਵਿਦਾਊਟ ਸਿੰਗਿੰਗ ਸੋਚ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ, ਵੇਖ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਿੰਗਿੰਗ ਤੋਂ ਪਰਾਂ। ਫਿਰ ਕੁਛ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬਹਿ ਕੇ ਮੰਮੀ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਫੀਲਿੰਗਸ ਦੱਸੀਆਂ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਮੰਮਾ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਹਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਅਚਾਨਕ ਮੈਂ ਬੈਠੀ ਸੀ ਅਤੇ ਮੰਮਾ ਨੇ ਆ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਰਵਸ਼ੀ ਇੱਕ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੈ ਸਿੰਗਿੰਗ ਦਾ, ਤੂੰ ਚਾਹੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਾਂ, ਬਟ ਸ਼ਰਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਡੈਡੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟੀਸਪੇਟ ਕਰਾ ਰਹੀ ਹਾਂ।
मैं क्या ठीक है मम्मा जिस तरह तुसी चाहो तो तुसी ट्रस्ट नहीं करोगे अमित जी उत्ते 280 पार्टिसिपेंट्स सिगे ते आई वाज द विनर इन दैट कंपटीशन एंड मेरी मम्मा सामने बैठी सी ते मैंनू बिल्कुल भी इस गल का नहीं पता सी कि मेरी मम्मा मेरे डैड नू किस तरह कन्विंस करके वो कॉम्पीटिशन लैके आए हैं जदों मैं जजिस ने स्टेज से सद्या तो मैं अवॉर्ड दिता उस टाइम मेरे को क्वेश्चन पूछा कि इस सब के पिछे किस का हाथ है कितनी बदौलत तुम अज इन्ना चंगा गाँवते हो तो किन्ने तेन इंस्पायर किया इन्नी छोटी जी उम्र तू इन्ना चंगा गाँवी है मैं क्या इस सब के पिछे मेरे मम्मी तो डैडी का हाथ है और उन्होंने बहुत सारे एफर्ट्स ने उन्हों का आशीर्वाद है मेरे न मेरे डैडी सामने बैठे सी बट वो बड़े हैरान हुए कि मैं उन्हों का ना लिता है बिकॉज वो तो इस चीज़ के बिल्कुल ही खिलाफ सके वो रो पाए वो वक्त तुसी सोच नहीं सकते इन्ना इमोशनल सीगा कि मैं अपने आंसू नहीं रोक पा रही सी ते मेरे डैड भजदे हुए उन्होंने मैनू गले लगाया ते कहा कि बच्चे मैं शायद गलत सीगा ते तू तो बड़ी ही गाउन ली है बस वो दिन सीगा ते अज का दिन है उन्होंने मैनू क्लासिकल ट्रेनिंग दिलवाई पंडित राकेश जोहरी नाल ते आई मीन तुसी वेख सकते हो अज मैं क्लासिकल भी गाँवी हाँ मैं इंग्लिश भी गाँवी हाँ मैं पंजाबी भी गाँवी हाँ और भी बहुत सारी लैंग्वेजिस मैं ईजीली गा लैनी हाँ तो बस इस तरह रहा कुछ स्ट्रगल का सफर फैमिली की तरफ रोशी जी थोड़ी स्ट्रगल वाली गल सुन के तो मेरा भी दिल भर आएगा तो मैं साढ़े दर्शकों बस इन्ना ही कहना चाहता कि जे थोड़े अंदर हैगा कोई पैशन जे थोड़े अंदर हैगा कोई सपना तो तुम भी उस सपने सच कर सकते हो बस तुम्हें चाहिए है सच्ची लगन तो सच्चा पैशन तो सच्चा जज्बा जिस तरह उर्वशी ने अपना सपना पूरा किया है तुम भी अपना सपना सच कर सकते हो तो उर्वशी जी ये तो हुई थोड़े स्ट्रगल लाइफ बारे गल हूँ साढ़े दर्शकों कोई वधिया जिहा रोमांटिक गाना गा के सुना दो जो कि तुहाडा फेवरेट होए जरूर अमित जी मैं जरूर एक सोंग गाना चाहनी हाँ जिहड़ा मेरा फेवरेट है वन ऑफ द फेवरेट सोंग है तुम कह सकते हो सुरेंद्र कौर जी का गाया हुआ सोंग है तो मैं बचपन तो सुनते आ रही हाँ मतलब मेरी मम्मा भी इनू बहुत गाँवते रहते तो अज भी मैं लगता है कि लोगों को बहुत पसंद है चलो मैं स्टार्ट करनी हाँ तो तुम मेरा साथ दो तो तुम सारे भी जरूर, जरूर। सारी रात तेरा तक निहारा तारे तुप चन वे सारी रात तेरा तक निहारा तारे तुप चन वे मैं ते तेरे पीछे होई हाँ तबाह सारी रात तेरा तक निहारा तारे क्या बात है उर्वशी जी बहुत वधिया गाया तुसी तुहाडा यह गाना सुन के मैनू पंजाब दी कोयल दी याद आ गई यानी कि सुरेंद्र कौर जी दी याद आ गई बहुत वधिया गाया उर्वशी जी तुसी जैसा कि मैं जानता हाँ तुहाडे कई सारे नंबर्स रिलीज़ हो चुके हैं तुहाडे गाने अक्सर क्लबों में भी चलते हैं डिस्कों में भी चलते हैं होर अक्सर ब्याह शादी में भी सुनने मिलते हैं तो तुहाडा कोई फेवरेट नंबर हो जो कि तुहाडा फेवरेट हो वो साडे दर्शकों नाल सांझी करो हाँ जरूर मैं जरूर अपना सोंग सांझी करना चाहूँगी तो इस तरह तो मेरे बहुत सारे एल्बम मार्केट आ चुके हैं मेरा सब तो पहला एल्बम सीगा द मोर यह एक फोक एल्बम सीगा ते यूपी हरियाणा च बहुत फेमस होया ते मेरा सेकंड एल्बम सीगा मेरी जान बल्ले बल्ले जिदे च मैनू मेरे बेस्ट सॉन्ग वास्ते ईटीसी पंजाबी को अवार्ड भी मिलिया सीगा ते मैं चाहनी हाँ कि तुहानू एक लाइन मैं अपने एक फोक एल्बम दी ते एक मैं रीमिक्स पंजाबी दी जरूर सुना चलो पहला पंजाबी चुकने हैं क्योंकि साढ़े मोस्टली दर्शक इतने पंजाबी ने तो मैं चाहनी हाँ कि एक पंजाबी दी कुछ एक दो लाइना मैं तुहानू सुनाता हूँ मेहना हरे देश पंजाब ते मेरे रेस करेगा की मेहना हरे देश पंजाब ते मेरे रेस करेगा की मेरा वीर भगत सिंह सुरमा मेरा वीर भगत सिंह सुरमा मैं राज भक्त दीती मेरे वीर ने फांसी चुम ली मेरे वीर ने फांसी चुम ली
मैं पत्थर कर लिया जी, हाय मैं पत्थर कर लिया जी। हड़प्पा पड़िया पैरिया, पड़िया पैरिया डाडिया करके मामले पर के पहल पांदे जावे, पहला पांदे जावे जावे जट मेले नु, बल्ले बल्ले जावे जट मेले नु, शवा शवा जावे जट मेले नु। क्या बात है उर्वशी जी, बहुत ही चंगा गाया तुसी, बहुत ही सुरीली आवाज है तुहाडी। उम्मीद है साडे दर्शकों नु भी पसंद आया होगा तुहाडा गाना। तो लिसनर्स, ते ऑडियंस, यू आर वाचिंग वर्ल्ड पंजाबी टीवी। मेरे नाल आ उर्वशी जी, जिन्हां दे नाल मैं कर रहा खटिया मीठिया गल्लां, ते गल्लां दा सिलसिला जारी रहेगा। असीं ले रहे हैं एक छोटा जिहा ब्रेक, तुसी कितें भी नहीं जाना है, देखते रहो वर्ल्ड पंजाबी टीवी। तो एक सवाल है जो अक्सर साडे दर्शकों वल्लों साडे कोल आउंदा है, उस सवाल मैं तुहाडे नाल शेयर करना चाहुंदा। हाँ जी जरूर। ऐसे कई सारे साडे दोस्त यार हुंदे ने जो कि कम की तलाश में गलत एजेंटा नाल फस के इनलीगल तरीके नाल परदेसा में चले जाते हैं, और उत्थे जाके इस कदर फस जाते हैं कि किसी भी खुशी या गमी के मौके में उन्होंने लिए उन्होंने मुल्क वापस आना भी पॉसिबल नहीं हो पाता है। इस तरह के लोगों लिए तुहाडा की मैसेज हैगा? जी अमित जी, तुहाडा क्वेश्चन वाकई बहुत ही सीरीयस ते चंगा है। मैं दोनों गल्लां कहांगी क्योंकि यह जो सवाल मेरे को किया है अक्सर मेरे जहन च भी आता है। अक्सर मैं शो करन जाती हाँ बाहर विदेशों, तो कई बार होंगे साढ़े जोड़े पंजाबी लोग है वो मेरे सोंग सुन के बड़े इमोशनल हो जाते हैं, तो काफ़ी वेखन मिलता है। बड़े सारे लोग होंगे ने जोड़े शो तो बाद मेरे को आते हैं, तो अपने दुख दर्द भी कभी कदे डिस्कस करते हैं कि उर्वशी जी असी इतने बड़े इलीगल तरीके नाल आ गए, साढ़े खेत खलिहान भी बिक गए ने, तो गलत बंदे दे हाथ पै गए, गलत एजेंट दे हाथ पै गए, तो सानू बड़े इलीगल तरीके नाल ज़्यादा पैसा चार्ज करके ज़्यादा लालच दे के इतने लैके आया है। हुण साडियां जान दियां उम्मीदां भी खत्म हो गई ने क्योंकि असी इलीगल तरीके नाल आए हाँ, तो वापस जाना भी पॉसिबल हैगा नहीं है। मैनू जदों भी यह सुनन पैंदा है तो बहुत ही दुख होंदा है, बट मैं इन्ना ही कहना चाहनी हाँ कि प्लीज़ मेरा तुहानू मैसेज है कि तुसी बाहर जाना भी चाहते हो, जे तुसी कमाना खाना चाहते हो बाहर जाके जाओ, बेशक जाओ, लेकिन इस तरह जाओ कि वह बिल्कुल लीगल तरीके नाल होए, ताकि तुहाडा लौट पाना भी उन्ना ही आसान हो जिन्ना जाना। सेकेंडली तुसी आराम नाल अपने देश वापस आ सकते हो, तो अपने अपन दे गमां विच खुशियां विच शरीक हो सकते हो। बस मैं इन्ना ही कहना चाहनी हाँ, प्लीज़ इस गल का तुसी खास ध्यान रखो। पहले तुसी किसी भी देश तो हो तो तुसी बाहर जाना चाहते हो, नॉट ईवन सिर्फ इंडियंस, जिहड़े भी लोग बाहर जाना चाहते हैं, प्लीज़ लीगल तरीके नाल जाओ ताकि तुहाडा वापस आना भी उन्ना ही आसान हो जाए। बहुत वधिया उर्वशी जी, बहुत ही चंगा जवाब दिता तुसी साडे उन्हां भरावां नूं जो कि अपने ही मुल्क ते वांझे हो रखे ने। उर्वशी जी, सानू सुनन च आया है कि तुसी शब्द गुरबाणी दे शब्द भी गायन किए ने, तो असीं चाहवांगे कि तुसी साडे वर्ल्ड पंजाबी टीवी दे दर्शकां लई शब्द गुरबाणी दे कुछ शब्द गायन करके सुनाओ। जी हाँ जी अमित जी, मैं जरूर गुरबाणी का एक शब्द तुहानू सुनाना चाहनी हाँ क्योंकि गुरबाणी नूं मैं बहुत मननी भी हाँ, तो मेरी फेवरेट भी है, मैं बचपन तो फॉलो करती आ रही हाँ। जरूर मैं तुहानू इसका गाया हुआ एक शब्द सुनानी हाँ। तन पहे अरोगा,
बहुत ही वधिया वशी जी, तुसी बहुत ही वधिया शब्द गुरबाणी गायन किया है। तुहाडे शब्द गुरबाणी ने सुन के दिल नूं सच्ची सच्ची बहुत ही सुकून पैंदा है। उम्मीद है, उम्मीद करते हैं असी कि तुहाडी जो एल्बम है वो लोगों को बहुत पसंद आएगी। बहुत वधिया वशी जी, तुसी साडे स्टूडियो आए, साडे वर्ल्ड पंजाबी टीवी के दर्शकों नूं तुसी तुहाडा कीमती समय दिता है, उस दे लई असी तुहाडा तहे दिल तो शुक्रिया अदा करते हैं। थैंक यू सो मच अमित जी, तो मैं वर्ल्ड पंजाबी दा दिल तो धन्यवाद करनी हाँ, उन्होंने मैं इतने सद्या ते अपने व्यूज अपने ऑडियंस के नाल शेयर करने का मौका दिता। थैंक यू सो मच। तो ये सन गुरबख्श जी, हम कल इसी वक्त तो फिर रूबरू करावे एक नवी पर्सनैलिटी नाल। तो हूँ असं तुहाडे कोल लेने आवेदा, तुसी सानू तुहाडे विचार लिखना ना भुलना। यू कैन राइट अस ऑन feedback@worldpunjabitvnetwork.com, दैट्स feedback@worldpunjabitvnetwork.com। तो हूँ तुहाडे दोस्त अमित शर्मा नूं दिओ इजाजत, कल फिर मुलाकात होएगी तुहाडे फेवरेट चैनल वर्ल्ड पंजाबी टीवी ते। रब रखा।